हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय ब्यूटीफुल चैनल फैक्टपीडिया एंड गेमर्स। फैक्ट नंबर 1। फ्रेंड्स, वैसे तो आपको पता होगा कि एक इंसान की डेथ यानी मृत्यु तब होती है जब उसके सारे ऑर्गन्स काम करना बंद कर देते हैं। लेकिन क्या आपको पता है जब हमें छींक आती है तब भी हमारे सारे ऑर्गन्स एक छोटे समय के लिए काम करना बंद कर देते हैं। फैक्ट नंबर 2। ब्लू व्हेल का दिल कितना बड़ा होता है? दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ब्लू व्हेल दुनिया की अभी तक की सबसे बड़ी एनिमल मानी जाती है। ब्लू व्हेल का दिल 400 पाउंड का है और वो 5 फीट चौड़ा और 5 फीट बड़ा होता है और यह एक वॉल्क्सवैगन बीटल कार के बराबर होता है। थैंक यू फ्रेंड्स। ऐसे फैक्ट्स हमारे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक एंड शेयर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।